हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज हम बात कर रहे हैं हरड़ के पेड़ के बारे में। हरड़ एक पहाड़ी फल है जो उत्तराखंड की पहाड़ी में पाया जाता है। जो आप ये फल देख रहे हैं, ये इसके फल लगे हुए हैं, ये काफ़ी मात्रा में लगे हुए हैं ये। तो ये उत्तराखंड के हमारे इधर पहाड़ियों में ये पाया जाता है। तो दोस्तों, ये बहुत ही लाभकारी और गुणकारी है। तो ये ख़ासतर खांसी में, जब बच्चों को या बड़े बुज़ुर्गों को खांसी होती है तो इसमें बहुत ही ये लाभकारी है। जैसे आपको खांसी हो रखी है तो आप इसका सेवन कर सकते हैं। अभी ये कच्चा है, इसका कच्चा भी खा सकते हैं। तो इसको मुंह में रख के इसका रस लेना चाहिए। आप यदि रस लेंगे इसका मुंह में रख के, तो आपकी खांसी धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी। ये खांसी के लिए बहुत ही लाभदायक है और एक प्रकार से कहें तो रामबाण औषधि है ये। तो आपकी खांसी जो है तुरंत ख़त्म हो जाएगी। तो आप देख रहे हैं ये हरड़ का पेड़, और भी काफ़ी मात्रा में हरड़ के पेड़ हैं यहाँ हमारे उत्तराखंड में। तो ये आप देख रहे होंगे, ये जितने भी यहाँ पर पेड़ हैं ये सब हरड़ के पेड़ हैं। ये अभी बरसात के टाइम पे इसमें फल लगते हैं और ये खाने में थोड़ा कड़वा होता है। तो आप सोचोगे कि यार ये तो कड़वा है, इसको नहीं खाना चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं है, हम इसको खाते हैं। हम भी जब हमें कभी खांसी हो जाती है तो ख़ास तौर पर जब सर्दी होती है, सर्दी में काफ़ी खांसी होती है और छोटे बच्चों को विशेषतर ज़्यादा खांसी हो जाती है, तो आप बच्चों को भी खिला सकते हैं इसको। और इसको सुखा करके इसके फलों को आप सुखा सकते हैं, और सुखाने से क्या होता है कि ये सूख जाता है और ख़राब नहीं होता है। तो इसको आप सुखा के और किसी पॉलीथीन में बंद करके रख सकते हैं। तो आपका जो है सर्दी में काम आएगा ही। और आप इसका पाउडर भी बना सकते हैं दोस्तों। इसको काट कर, इसके अंदर गुठली होती है जिससे नया पौधा उगता है, तो वो आप फेंक देना आप उसको। और बाहर का जो छिलका है उसको सुखाकर उसको जो है पाउडर बना सकते हैं, या तो आप जो है इसको मिक्सी में भी डाल के इसका पाउडर बना सकते हैं, या सिलबट्टे में भी पीस के जो है इसका पाउडर बन सकता है। तो दोस्तों, ये बहुत ही लाभकारी और गुणकारी वृक्ष है, पौधा है, फल है। तो ये हमारे खासकर जो है ये जो है उत्तराखंड की पहाड़ी में पाया जाता है। जो लोग मैदानी इलाकों के हैं उनको तो ये जो है वहाँ पर नहीं होता है। तो दोस्तों, इसको आपको ज़्यादा इसमें रुपया खर्चा करने की भी ज़रूरत नहीं है, खर्चा नहीं आएगा इसमें। तो ये जो है आप इसका यदि सेवन करेंगे तो ये काफ़ी लाभदायक है, और ये जो कब्ज़ में भी ये लाभकारी है। ये आपको कब्ज़ हो रखी है, एसिडिटी हो रखी है, तो बदहज़मी हो रखी है, तो दोस्तों इसका आप सेवन कर सकते हैं। तो इसमें आप जो है आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो ये है जो है सामने से हम आपको दिखा रहे हैं, ये है इसका फल। ये कहीं पे 2-3 हैं, कहीं पे 4 हैं, कहीं पे इकट्ठे 5 भी होंगे दोस्तों। तो ये जो है काफ़ी मात्रा में ये उगता है, तो इसमें फल काफ़ी ज़्यादा लगते हैं। तो ऐसे इसको हम तोड़ लें
तो इसको खाने में जो है मुंह में रख लें इसको छिल करके, तो ये जो है आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों ऐसी ही जानकारी और सुनने के लिए, देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक ज़रूर करना दोस्तों, क्योंकि आप यदि लाइक करेंगे तो आपका इसमें कोई नुकसान नहीं है, हमारा थोड़ा सा मनोबल ऊंचा हो जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक नए जानकारी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।